साइंसदानों की प्रिडिक्शन और उनकी पेशीन गोई थी कि 2025 के बाद ये जो दुनिया की फ़्लाइट है, ये इसका एक रफ पीरियड इस फ्लाइट का स्टार्ट हो जाएगा और ये झटके जो है जहाज़ को ज़्यादा 2025 के बाद तो हम ये देख रहे हैं कि हम इस तो साल 25 में देखना शुरू हो गए हैं। तो आने वाले सालों में चूँकि इंसान अपनी ग्रीन हाउस गैसेस की एमिशंस को कम करने के लिए तैयार नहीं है, लिहाजा आने वाले सालों में इन वाक़यात की शिद्दत में और इनकी जो गैर यकीनीपन है, गैर यकीनीपन से क्या मुराद है, थोड़ी देर पहले सूरज होता है और अचानक क्लाउड बर्स्ट होता है और वो सलाके में नक्शा ही सारा तब्दील हो जाता है। गैर यकीनीपन में भी इजाफा होगा और साथ ही साथ इन वाक़यात की तादाद में भी इजाफा होगा।